हाय फ्रेंड्स नमस्कार केमती अच्छा समस्ते आशा करছি समस्त बहुत भले थे मुझे बहुत भले अच्छी तो आपण मानक मो चैनल को स्वागत। आज मुझे आपण मानक गोटे नुआ टॉपिक नहीं आसी पूर्व कही रखुच्छी जो मैंने मो चैनल नुआ अच्छा प्लीज मो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलुनी कारण मुझे जो नुआ नुआ सब जिनस नहीं आसबि जो रेमेडी विषय हो कि बेबी टिप्स हो कि घर किसी टिप्स हो तो आपण मैंने से सब बहुत भलसे देखिपारे आ बुझी भी पारे कारण मुझे पूरा बेस्ट देवाई सब चेष्टा करी। तो आज चलते भिडियो कंटिन्यू करवा कौन को विषय में आज आपको कहबी से सब जाना मुझे आपण नहीं आसी जदि आपण पिला किसी थंडा काश ज्वर कफ पूरा जाम हो रोचे तो पिला निश्वास नहीं पारनी राति आपको शुआई भी देनी ठीक से पूरा काशी काशी मैंने आपण मैंने हैरान पड़ जाऊँ कौन करेंगे कौन नहीं तो ता विषय में आज आपको 5टी टिप्स कहबी जोटा यूज करके आपण मैंने से बहुत बढ़िया रिजल्ट पाइबे। तो चलते फास्ट टिप्स कौन आपण मैंने जानवे। फास्ट मुझे कहबी आपण मैंने किसी तुलसी पत्र आणतु 10-12टी तुलसी पत्र आणतु तो गोटे चामच रस निहाती बाहरी जीव ता सहित किसी माने गोटे चामच कि हाफ चामच अदा रस मिसातु जदि आपण बेबी 6 मंथ टू अधिका अच्छी देन आपण मैंने सब को करि परिबे। आ जदि ताठू छोट अच्छी कारण पिला सब जिनस को टिके खाई भी पारिबनी कारण सब जिनस टिके माने कड्डा टाइप रो लागे तो से बेबी ये सब जिनस खाएनी। मो बेबी को जो 6 मंथ होता से मुझे सब जिन यूज करूली तो से मुझे आप सब जिन भाविली आप सेयार करदेवी कारण आपण ही आपण मान जो मैंने नुआ मम होते से बहुत यूजफुल तो चलतु हेल्पफुल भी हम आपण मैंने कौन करेंगे 10-12टी तुलसी पत्र आणवे ता देह तो निहाती गोटे चामच रस बाहर ही जीव ता सहित किसी कौन करेंगे ना अदा रस हाफ चामच हो कि गोटे चामच हो मिसेबे तुलसी रस गोटे चामच अदा रस गोटे चामच ता सहित हाफ चामच महू हो कि गोटे चामच महू हो आपण मैंने देखिए रागटा केते लगुच निजे टिके टेस्ट करेंगे जब पिला पाटिटा एत राग लगुन तो मिठाଳିଆ लगुव से रसटा ही देह को जावा दरकार महूटा भी बहुत भल तो खाइले किसी प्रोब्लेम नहीं। आपण मैंने ये 2 टाइम्स देवे संध्या बेले देवे आ सकाळे खाली पेटरे देवे 2 टाइम्स देवे मॉर्निंग रे खाली पेटरे दे देवे थरे आ जदि संध्या बेले न दे पारुचंदी राति रे सोइला पूर्व भी दे परिबे। सेकंड टिप्स आपण मानक पई सेकंड रे कौन करेंगे किसी जुआणी आनिबे आ किसी मिश्री आनिबे सेटा को किसी जुआणी और मिश्री गोटे कप पानी रे अल्प आपण माने क्वांटिटी देखिकी मिसई पारिबे गोटे चामच जुआणी दे पारंती कि ताठू टिके कम जुआणी दे पारंती आ बड़ खंडी मिश्री नहीं जिबे ता सहित मिठी टिके फुटेबे माने रागटा टिके लागुन तो मिठा मिठा लागुथबो सेई पानीटा रखी जत पिलांकर आपनको अतिरिक्त पूरा काश होउची माने पूरा पिला जते मेडिसिन देला पर हठात कमुनी जदि आपण हठात कमे पे जिंस चाहउचंती ताले किसी जुआणी आनिबे मिश्री आनिबे सेटा गोटे माने गोटे गोटे चामच करके एकाठी पीआईबेनि पिला पी पारिबनी धर पानी पीउचंती ता मझरे टिके सेटा को दे देले एमती करके 7-8 थर गोटे दिन में दवा चेष्टा करंतु चामच चामच अधा चामच करके देखिए आपण पिला गोटे दिन में ही काश बहुत कमी जीव। सेकेंड पॉइंट तो गला थर्ड पॉइंट को आसवा आम आपण मैंने किसी कंचा हलदी ने कंचा हलदी को कौन करेंगे जदि गुंड हलदी भी मिलूँ चलो किसी ना से पानी फेटिकी गोल दे भी पारे कंचा हलदी मिलूँ से छेचीदेवी पूरा भलसे छेची सारापर कौन करेंगे सेमती किसी पानी देके से फुटे ने ता सहित कौन करेंगे किसी बहु मिसई ने से पानीटा को आपने थर के 7-8 थर आपण पिला को दे पारे जो थी कि तार काश भी बहुत जल्दी भल हम आ कफ भी जो थी सेटा भी बहुत भलसे बाहरी जीव कारण हलदीटा एमती आम बॉडी को भी गरम कराए ता सहित किसी बैक्टेरिया जन इन्फेक्शन हो हलदीटा भी आहरी बढ़िया कम दब तो से जिनसा भी ट्राए करूँ। तापर फोर्थ रे आपण मैंने कौन करेंगे किसी घी माने घी माने कौन ना जो बाहर जो किना घी मिलूँ सेटा तो कम दब कि ना मुझे जानी किंतु आपण मान घर पाखे जदि प्योर घी मिलूब गाई घी देसी घी जो सेटा तो सेटा कौन करें सकाळे संध्यारे एटा बहुत बढ़िया काम दिए जदि ए सब जिनस न करि पारुचंती एटा पूरा सुविधा काम किछि नहीं एथिरे आपण मान कौन करेंगे से घीटा को आनिबे तापर कौन करेंगे सेटा गोटे चामच घी गोटे बड़ जगह टिके गरम करदे बड़ चामच फामच रे गरम करदे जमती गोटे छोट चामच रे गोटे चामच होउथिबो तो सेटा को खाली पेटरे सकाळे और संध्यारे पिला को सही समय अध घंटे किसी भी खाइबा को देबेनी आ से घीटा देला बेले टिके केयरफुली देबे कहीं ना घीटा जमती ऑयली टाइप रे थाए तो पिला तंटी रे लागे मु भी फास्ट जानि पर नथली ताको टिके टिके करी दबा स्टार्ट करछि कहीं ना मोर गोटे मेसेज आसला तो सेटा देखुଥିଲି तो हो
कौन कहते आपण मानक ना कि घी आनिबे से घीटा को गोटे बड़ चामच गरम करदे तापर कौन करेंगे आपण मैंने ना से घी रू गोटे बड़ चामच ने सेटा को पिला को टिके टिके करदेवे कारण पूरा चामचटा को देदेनि पाटे अलग किसी जो हलदी फलदी पानी सेटा तो से पी नब कि घीटा से खाई पारनि कहीं से ऑयली टाइप थाए तो तंटे लग जाए एक पिला को थंडा होता तंटीटा पूरा जाम जाम हो कफ गुड़ाक थी तो से कफटा कौन कर से घीटा पूरा तल को खसई दी जोटा कि झाड़ा पटे तार बांती पटे देखिए तो घी दवा स्टार्ट करेंगे यहाँ बहुत बढ़िया कम दिए मु तो फास्ट विश्वास करूनी कि मत जड़े जो कहले मो पिला को एबे दबा स्टार्ट कले 6-7 मास हम देले आसिकी बहुत बढ़िया कम दूची कारण ये सब जो मुझे न करें तुलसी पत्र मह को यहाँ टी टाइम नदेले तो हेनी तो मुझे जिनसा यूज कर दिए तो बहुत बढ़िया कम दिए तार कफ भी देखिए झाड़ा पटे पूरा पड़ज बांती पटे बाहरी आसो किसी बांती भी उठेबे डरबेनि झाड़ा पटे भी पूरा खंड खंड हो नाल टाइप पड़ो जमा भी डरबेनि घी देला भावे एमती कौन पेट फेट है किंतु मात्र 3 दिन कि 4 दिन देवे 2 टाइम्स देवे खाली पेटर देवे ताठू अधिक देवेनि कारण घीटा टी बड़ी छोट पिला तो पेट गरम करदेव अधिक झाड़ा हम तो अधिक टाइम देवेनि 3 दिन कि 4 दिन देवे जब अतिरिक्त ठंडा होती एमती नॉर्मल ठंडा रोचे छाड़ूनी तो आपण मैंने कौन करेंगे गोटे दिन देदेवे 2 दिन मझे गैप करदे तापर पुणी गोटे दिन देवे एमती करके दिंतु देखिए केते दूर कफ पूरा कमिज 4 पॉइंट कौन करेंगे गोटे पान पत्र आनिबे से पान पत्र को छेचिकी पूरा तार रसटा पूरा भरसे बाहर करदेवे ता सहित किसी महू मिसेकी दिंतु देखिए आपण पिलांकर जदि पूरा काशटा से काश थंडाटा भी जदि छाड़ूनी बहुत जल्दी बढ़िया कम दब तापर आउ गोटे बाकी कथा रहा सीजन चेंज हेले पिला मानको ठंडा काश ये सब जिन लगिक रही है आपण मैंने जिते टिके माँ मैंने अधिक टे केयरफुल नवा रहा दरकार कहीं सब आड़ जब आम पिला को लेकिन जीवा तो ताको बेसी टिके ठंडा फंडा पवन फवन बाजिले तो एलर्जी टाइप रे हम ठंडा हम माँ मैंने हैरान हे तो जिते जो संभव जदि छोट बेबी अच्छा तो कुआड़े बाहर बुलाबुली करने जातुनि नॉर्मली जातु जदि निहाती दरकार अच्छी जातु आपण मैंने तो एत सब जिन साक्रिफाइस कले जानी गोटे माँ हवा जीवन में केते कष्ट जो मैंने से कथा कहला बेलू आखिर लुह बाहरी आसुची जो कष्ट से टाइम गोटे माँ पाई से माँ ही जापर जो मुझे कौन कहवाई चाहूँगी तो ये तो छोट छोट जिनस किसी ना आपण मैंने एत जिनस आपण मान लाइफ रे सैक्रिफाइस करके आसिले तो ये किसी दिन बुलाबुली न कले भी चलो कारण आम जो पिला को बाहर को लेकिन जो आम किसी जानीपारूना तो से टाइम कौन हुए ना कि एलर्जी फैलर्जी हो पिला को अधिक ठंडा हो जाए तापर से ठंडाटा लगातार रही छाड़ेनि पिला ही हैरान हुए खाएनि पीएनि बांती करे माँ भी तो सहित हैरान हुई कौन ये सब जिन आमको मिले सामान्य कि घंटा कि घंटाटे आम बुलवाक जावा एत प्रोब्लेम पड़ो तो ताठू सबुठ भल है आम जावानी किसी दिन घर रही कौन अच्छी पिला 2 वर्ष 2.5 वर्ष होगले टी बड़ हो जाए एत ठंडा फंडा हेनी आम आराम से बांधी बुंदी पूरा मफलर फफलर जब ठंडा टाइम आसूची ता मुंडे पूरा पुरेदेवा ना मंकी कैप हो किसी जिन यूज करके आम नहीं भी जापर तो से टे ठंडा फंडा धरबनी तो मुझे सब गोटे जिनस कहि आपण मैंने सब घरोई जिनस पिलार किसी जिनटा को भल करने ट्राए करूँ जदि नहला डॉक्टर को देखातु मु सब जिनटा को समस्त को कहे मोर भी निजर किसी जिनस मुझे सब आग घरोई जिनस यूज करे मत घरोई जिनस पर बहुत विश्वास मुझे जानी कौन मत छोट बड़ भी ये जिनसा मत मैंने किसी पेट फेट काटिला मत किसी दिन जुआन फैन पानी पीयंती हजम होनी कि इनो फिनो जो पी दिखती मुझे जमा भी पीएनि मत किसी जुआनी दब मुझे पानी पकईकि किसी समय रखिदेवी पीदेवी ना जुआनी पानी जोड़ा जुआनी फुलटा जो पकाती पानी मुझेटा को पीदेवी तो मत भल लगे सब जिनस तो मुझे जिनसा निजे अप्लाई करे तापर आपण मान सहित सेयार करुच्ची आपण मैंने भावेनि जे मुझे गोटे चैनल कर वीडियो मोर भ्यूज आसापी मुझे सब जिन पकाउची ना मु जो जिनस निजे यूज करके तार रिजल्ट पाई आपण मान सहित से सब जिन सेयार करुच्ची कहीं आपण से सब जिन देखिए यूज करके जो मत कमेंट करेंगे ना दीदी आम जिनस कम देला तो तापर मत बहुत खुशी लगे आपण मान तो मुझे न्यू चैनल कर मो विषय किसी जानी भी ना धीरे धीरे आपण मैंने मो विषय सब किसी जानवे मुझे किसी मिछ कथा कहीदेवी आपण मानक किसी रिजल्ट जना पड़ोनी सेटा तो मुझे भी पारिनी के जो जिनसा जानवी ना जिनसा ठीक निज उपर अप्लाई करी आपण मानक से सजेसन करी भी जिन सजेसन देवीनी तो से कहूँ आपण मैंने मो चैनल को सब्सक्राइब करूँ मुझे भल भल कंटेंट नहीं आसबि आपण मैंने बहुत भल कौन माने सब जिनस जी मोर नॉलेज अच्छी तो से विषय मुझे सब बेस्ट देवाई चाहिए आपण मैंने सब भलसे बुझी पारे सब जिनस
तो चलतु आज ब्लॉग टी मुझे रखुची नेक्स्ट ब्लॉग रे आपण सहित देखा हे कारण मुझे आज किसी सेमती ब्लॉग बनईनी मोर गोटे जगह को जीवार थिला तो मुझे जाइली सेठू आसिली पुओ भी शोची ता भीतर मुझे भाविली ये जिन आपण सहित मुझे सेयार करदेवी आज कहीं इच्छा है मुझे ना एबे तो ठंडा सीजन तो एबे भी चली ठंडा सीजन शीत भी कमीनी तो पिला बहुत टाइम ठंडा जर हो माँ मैंने बेस हैरान होते सब टाइम मो पुओ को भी मझे ठंडा होता तो मुझे घर जिनस ही ठीक करी टाइम लगे आपण मैंने सब पेसेंस रखिए ना कि जो मुझे देदेली काली सांगे सांगे भल हो ना गोटे दिन 2 दिन 3 दिन भी टाइम लगी पारे एमती ना कि आम हठात गोटे जिन देदेले सांगे सांगे दे 2 घंटा पर कहीं भल है कहीं भल है यही जिनसा तो हेनी पॉसिबल ही नुह तो तेणुक जो जिन दौरान धैर्य सहित टी करूँ मन विश्वास रखु भगवान को डाकतु निश्चिंत सफल हम तो चलतु मुझे ब्लॉग टी ये रखुची नमस्कार।